ये बांस का पेड़ है और इससे घर वगैरह में बनने में काफ़ी हेल्प मिलती है। और इधर आप देख सकते हो पूरा खेती खेत है, जहाँ तक नज़र जाए वहाँ तक खेती खेत। और यहाँ पूरे बांस के पेड़, इधर भी, इधर भी, इधर आम के पेड़ हैं। तो गांव में ज़्यादा लोग नहीं मिलते आपको, देख रहे हो, ज़्यादा लोग नहीं है, बस खेती खेत है या पेड़ ही पेड़ है या फिर घर वगैरह। तो यहाँ सुकून तो अपने आप ही मिल जाता है। आप बस यहाँ टहलते हो और ऐसी इस तरह की जो भी सीनरीज है उसको आप देखते हो, उसी से आपको जो सुकून वगैरह वो मिल जाता है। तो मतलब मुझे लगता है कि साल में 1-2 बार गाँव तो ज़रूर आना चाहिए। उधर पोखर है जिसमें लोग फिशिंग भी करते हैं, यहाँ बच्चे बैठे हुए हैं। इधर लोगों के घर है, यहाँ भी घर है, इस साइड भी, और इधर पूरा खेती खेत है।